हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ अदरक वाली चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसके लिए सबसे पहले हमने गैस पे एक बर्तन चढ़ा दी हूँ, सॉसपैन, और उसमें 2 कप पानी डाल दे रही हूँ। इस अदरक की चाय बनाने में आधा कप पानी हम ज़्यादा देते हैं। तो ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है, तो अब हम इसमें कूटे हुए अदरक को डाल दे रहे हैं और फिर इसे एक उबाल आने देंगे अच्छी तरह से। इसे 2 मिनट उबाल लें पानी में और अदरक को मिला करके। तो जब अदरक का रस अच्छी तरह से पानी में घुल जाता है तो इसमें हम चायपत्ती डाल देंगे और फिर इसे एक बार चला देंगे अच्छी तरह से। और इसमें फिर हम एक अच्छी उबाल आने देंगे चाय में। उसके बाद हम इसमें दूध डाल दे रहे हैं। दूध डालने के बाद फिर इसमें एक उबाल आने दें चाय में अच्छी तरह से। उसके बाद फिर हम इसे कप में छान लेंगे। ये गर्मा गर्म चाय अदरक वाली बहुत फ़ायदे करेगी ये आपको, सर्दी में भी और कफ में भी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।